ओए। रुक जा। तो क्या हाल है फ्रेंड्स, हमारे चैनल C01 बाइकर्स में। तो आज हम आए हैं रीवा वाटरफॉल जा रहे हैं। सोलन आए हुए हैं तो अब जा रहे हैं रीवा वाटरफॉल। तो यहाँ की बहुत फेमस जगह है सोलन के पास की घूमने के लिए रीवा वाटरफॉल है। भाई बहुत ही बढ़िया वाटरफॉल है। हम जाएंगे वहाँ से आपको दिखाएंगे और कैसे आप वहाँ पे रीच कर सकते हो, कैसे पहुँच सकते हो, और उसके बारे में कोई भी जानकारी होगी तो हम उसको बताएंगे और वहाँ जाके आपको दिखाएंगे कि भाई रिवर वाटरफॉल कैसा है। और तो भाई अभी हम सोलन है, बहुत बढ़िया मौसम हो रखा है भाई। संडे राइड में सारे ही मज़े ले रहे होते हैं, तो यहाँ पे बहुत ही बंदे आए हुए हैं, बहुत राइडर्स निकलने वाले बाइक को लेके। तो हमने तो कोई छोटी मोटी बाइक ले रखी तो उससे ही आए हुए हैं। तो फिर मिलते हैं आगे। तो ये देखो भाई, मैंने डुअल वीडियो अपने फ़ोन की ऑन कर दिया है, तो साइड के नज़ारे भी देखते रहो और मेरे को भी देखते रहो। ये देखो भाई, अरे यार आगे भाई बहुत बढ़िया मौसम हो रखा है, घूमने संडे राइड है। ये देखो भाई, ये आगे जाके टनल है अपनी सोलन की, सोलन बाईपास टनल।